ओके सर, ओके सिमुलेटेड पेशेंट टास्क कैंडिडेट इंस्ट्रक्शन. दिस इज अ सिमुलेटेड पेशेंट टास्क दैट विल यू असेस इन फॉलोइंग डोमेन्स: कम्युनिकेशन स्किल्स, अप्लाइड क्लिनिकल नॉलेज, इंफॉर्मेशन गैदरिंग, पेशेंट सेफ्टी. You are senior resident working in a tertiary care hospital and are appointed these days in antenatal outdoor where you see patient Mrs. ABC, who is 30-year-old bank officer. She has consulted to you as she is 3 months pregnant and developed the complaint of palpitation and heat intolerance. Your task is to take focus history, elicit examination and investigation, explain the diagnosis to the patient, answer the patient concerns, outline and justify the management plan. While discussing it with the patient. Sure. Shall we start? Yes, sir. Sure. Let's go like that. Yes, sir. Assalamu alaikum. My name is Dr. Sadia. I am a doctor of tibbi muayene. What is your name? Amnash. Okay, Amna. आप मुझसे किस लैंग्वेज में बात करना पसंद करेंगी? क्या आप चाहती हैं मैं उर्दू में आपसे बातचीत करूं या कोई और लैंग्वेज? English. Okay, Amna, I just came to know that you are 30-year-old and you are 3 months pregnant and you have complained of palpitations and heat tolerance. Is it so? Yes. Heat intolerance. Okay. Yep. Okay, you don't worry. I'm here. I will ask you a few questions and then I will examine you and review your investigations and then formulate management plan for you. How it sounds to you? Okay? That's fine. Okay, Amna, how many children you have? Is this your first pregnancy? No, this is my second pregnancy. First one was a miscarriage. Okay. At what gestational age did miscarriage lost? The baby weeks. lost? Six weeks. Okay. Yes. Okay. Did you took some medication for it or it terminated spontaneously? Are no, you had doctor? I have to have an evacuation for this. Okay. Amna, can you tell me about your complaint? Can you elaborate little for me how it started? Well, basically, when I sit sitting around, I just have kind of a feeling of beating heart. It lasts for about 2 to 3 minutes, then it settles down, and after a while, then it again comes back. Other than that, I feel quite warm. And while I kind of have to even the air conditioning is on, I still feel that yeah, I'm hot. Okay. How much duration has this problem are going? From how They're much gonna, duration? They just got aggravated during this pregnancy for the last 3 months. Okay. They were there, but not that. Okay, before pregnancy they were there. They were there, but not they were not bothering me at that time. Okay, have you consulted for this problem before pregnancy to any doctor? No. Okay. But I had this couple of blood tests done and then they referred me to you. Okay. Tell me, they are during a specific period of the day or just whole day and night? Anytime. It can happen anytime. Okay. Have you any other complaint of like diarrhea, excessive vomiting or fatigue with them? I had vomiting. Nothing. Okay, how many times? It's off and on. I suppose that's normal in pregnancy. Okay. Have you any complaint of shortness of breath, dizziness or low mood? No. Okay. Have you complained of any chest pain radiating to the any arm or just like No. Kind of this thing? Okay. Not at all. Have you experienced any tremors in hand? I don't know. I don't think so. Okay. Have you experienced any loss of weight recently before pregnancy or during pregnancy? No, yeah, I think it's more of a static. Okay. How is your appetite? Appetite, I suppose, is fine except for the vomiting part, then it is decreased. Okay. Because of the Okay. vomit. Okay. Have you any complaint of lower abdominal pain or any vaginal bleeding or spotting? No. Okay. Are you noticing your belly is growing normally with your dates or any unusual change in your belly? No. Hello? No.
Hello, Can you hear me, doctor? sir, can you hear me? I can hear you. Yes, sir, now I'm okay. How is your belly growing with your adults? Is it okay or is there any abnormal increase in the belly? No, I don't think there is any. We are just in the first 3 months, so I don't think so there is any increase. Okay, have you any associated condition like diabetes or any raised blood pressure No. before? Okay. Have you gone any surgery before? No. Okay, have you any drug allergies? Did you Not take that. folic acid? Did you take Yes, folic acid? I did take folic acid in the first. Okay. From the day I found out I was pregnant. Okay. Okay, now there are some investigation you have. Okay. So Yes. I want examination findings of my patient. Okay. What do you want to know? Hello, sir. Can you hear me? Yes. What do you want to know better in examination? आपको मेरी आवाज आ रही? डॉक्टर सादिया, कैन यू हियर मी? सर मैं उनसे कहता हूँ एग्जिट करके ना रिज्वाइन करें, मुझे लगता है उनके इंटरनेट का कोई इशू है। सर कैन यू हियर मी? सॉरी सर, प्रॉब्लम हो गई थी नेटवर्क में। अच्छा चलो जी बेटा, बताओ, लेट्स कंटिन्यू। सर आई वांट एग्जामिनेशन फाइंडिंग्स ऑफ माय पेशेंट। What do you want to find out? Sir, her BMI, her blood pressure, pulse, temperature, respiratory rate. BMI is 18.4. Okay. Pulse is 104. Blood pressure is 110/7. Okay. Okay, sir. I want to know about anemia. And is it positive? No, anemia is not possible. Okay. Any peripheral edema? No. Any thyroid is enlarged or not? It's mildly enlarged. Mildly enlarged. Any exophthalmos or any tremors in hand? Erythema? No. Edema? No. Okay, sir. I need certain investigations also. Baseline health profile. Baseline health profile with CBC, with hemoglobin, platelet and TLC count, oral glucose tolerance test, HbSAg normal. Sorry. Okay, sir, I also need a rating scan for viability. Hello? Okay, according to, yes, scan is normal with normal intrauterine okay, presence. Sir, thyroid function test, serum TSH and free T4. T3, T4 are high and TSH levels are low. Okay. Okay. So, Amna, the question Yes. I asked from you and the examination and investigation findings available to me, I concluded that you have a condition we call hyperthyroidism in pregnancy. Are you getting me? Yes. So, basically, what happens sometimes our thyroid gland, which is present in front of our neck, functions excessively and secrete hormones we call thyroxine in excess amount. So our body metabolism just increases, and then palpitations and sweating and heat intolerance just happen that you are experiencing. Okay. Are you getting me? So how can I be treated then? What should I do? So sorry, sir, there's distortion in the voice. Can you repeat, okay, sir? How can I be treated? Oh, okay. You don't worry. Me and my doctor's team, including the specialist in thyroid gland and radiologist and neonatologist, we will treat you and make this pregnancy better experience for you and the better outcome and the healthy baby outcome to you. Okay. We will give you some antithyroid medication. And we will give you some antithyroid medication. We call PTU tablet. Like जी सर, which one? Like PTU टेबलेट, PTU प्रोपाइल थायुरसेल, okay, 3 times a day. Is it? This is medicine which work on the in your body and
decreases the thyroid hormone levels, which are secreted excessively in your body. Okay, are you getting me? Yes, okay. Yeah, these are safe in pregnancy, but sometimes excess of this medication can affect fetus and make her hypothyroid, and you are sometimes prone to infections. But you don't worry, we will titrate this dose, and we will make sure that your hormone levels in normal range, and we will not give you excess of this medication. So and you can are the drugs harmful to my baby? No, they just cross placenta, but they are not harmful for the baby. They just when they are in excess amount, they cause the hypothyroidism in fetus. They just decrease the level of thyroid hormones in fetus. But with monitoring and low dose possible we use, then this will not occur, inshallah. And how will we proceed further? Okay, then the symptoms you are experiencing, like palpitations, we also give you some medication tablet Enderol for that to you. And then when your symptoms will be controlled, we just stop it. Okay, so this hyperthyroidism in pregnancy have some implications on you and your baby, like you have increased risk of raised blood pressure during pregnancy, and some condition associated with raised blood pressure like preeclampsia. So, and baby is also some risk, like miscarriage can occur, and the restricted growth can occur, and then the birth of baby before time can also occur. So by taking this medication, you will be prevented from all these risks. And now I will suggest you knuckle translucency scan firstly, and then at 18 to 20 week we will do the anomaly scan of the baby to exclude any anomalies. And then further from 24 weeks, when you reach at 24 weeks, we will follow you every 2 weekly for the growth scans of the baby. Okay, are you getting time. Me? Have you any questions? Yes, the time is done. We have almost done 11 minutes. Sir. Chalo, good. Thank you, sir. Should I proceed to the outcome or not? Chalo, let's complete that, then we come back to your. Okay, sir, we will follow you every 2 weekly, do the growth scan of the baby, and then our aim will be the normal vaginal delivery. If everything goes well, then you can undergo the normal vaginal delivery, and in during labor you will be given one-to-one care, and we will be very vigilant for the symptoms, that they should not increase, and you will be on antithyroid medication during labor also. And then after delivery of baby, the baby will be sent to neonatologist for the checkup. And then you can breastfeed your baby. And these medications are also safe during breastfeeding. And we will put you on very low dose. And then at 6 weeks, you will follow your thyroid specialist. And so he can make further changes in your dose or something. And then the baby should also be checked for the thyroid function test to make sure that baby is not hypo or hyperthyroid. Thank you. Sir, hello. How do you think you performed? Sir, I think it was average. I covered all domains, but further opinion from you. Nahin, I think you didn't do that bad. Kafi cheeze hai, you covered that. Pehle to main, I'll come back to a couple of my suggestions. Number one, whenever we're talking about thyroid, एक चीज आपने ये जरूर करनी है कि जब उसका examination आप करोगे तो you have to see कि वो uniformly enlarged है कि उसमें nodule है. That has to be examined. जब examination की बात करोगे, you need to ask कि जी कि is it अगर तुम patient है तो जाहिर है patient पे आप देखोगे, अगर patient नहीं है तो you need to ask कि जी अगर thyroid enlarged है तो uniformly है उसका नोड्यूलर है, तो दैट मेक्स अ डिफरेंस. उसके बाद सेकंड स्टेप उसमें आ जाता था, मुझे याद है कि जब हम थायराइड का एग्जामिनेशन करते थे तो उसमें एक थायराइड ब्रू ही होती थी जिसमें आप थायराइड थी वो सुना करते थे, स्टेथोस्कोप लगाती थी, उसमें कोई ब्लड वेसल्स तो ज्यादा नहीं थी, आई डोंट नो कि वो कितना है. तीसरा, आजकल के जमाने के अंदर वो था, बट मैंने सोचा कि वो ज्यादा ही ना हो जाए, जब एग्जामिनेशन आ जाता है और चीज इंदाज है तो वो दे एक्सपेक्ट दैट दैट पार्ट यू शुड नो.
सेकेंडली जब आप उसकी फिर ओके सर, इन्वेस्टिगेशन आजकल करते हो, तो आजकल तो फिर थायराइड का साथ आप उसका एक स्कैन जरूर करा लेते हो, बेसिक अल्ट्रासाउंड। आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट ओह यस, आयोडीन आयोडीन और एनीथिंग एल्स, क्योंकि ये लोग स्पेसिफिकली उस थायराइड के लिए, ये डिजीज जो है दिस इज नॉट यस डन कि दिस इज फॉर दिस पेशेंट। ये तीन चार चार पॉइंट्स आप डाल दोगे तो आपकी एग्जामिनेशन और इन्वेस्टिगेशन वो कंप्लीट हो जाए। क्योंकि सर, आप थायराइड अगर खास स्कैन की बात कर रहे हैं? जी थायराइड स्कैन की बात कर रहे हैं? रूटीन अल्ट्रासाउंड ऑफ थायराइड, दिस इज नॉट एन आयोडीन यस स्कैन। सर, जी सर, आयोडीन स्कैन तो आप नहीं करा सकते ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, दैट इज कॉन्ट्रा इंडिकेटेड अनलेस कैंटिल आपको कुछ हो। तो इसमें बेसिकली दिस इज अ रूटीन अल्ट्रासाउंड, जिसमें वो आपका देख लेते हैं कि जी नोड्यूलर है, कोई बायोप्सी की जरूरत तो नहीं है उसका, कोई आके कोई ऐसा इशू नहीं आता। ये तीन चार चीजें उसकी आ जाती हैं। दूसरा, इसमें जब ये सारा कुछ आपका हो गया तो इसमें थोड़ी सी आपको इन्वॉल्वमेंट ऑफ मेडिकल स्पेशलिस्ट कर लेनी चाहिए थी। आपने जिक्र एक दफा किया लेकिन नहीं, उसकी डोजेज कितनी होनी है, मेडिसिन कब स्टार्ट होना है। आपने कहा कि मैं 1 TDS पे PTU स्टार्ट कर दूँगी, आई थिंक दैट पार्ट, क्योंकि यू जी सिटिंग इन अ सर, टर्शरी केयर सेंटर जिसमें आपको उन्होंने टर्शरी केयर सेंटर सर पूरा हम कहा हुआ पेशेंट है, को भी वो अगर डोजेज, करवा के किया तो फिर तो पेशेंट को भी, यस सर, पेशेंट को भी डोजेज बताएं सर। ये हमने नहीं बतानी। द डोजेज हैज टू कम इन फ्रॉम द मेडिकल स्पेशलिस्ट, एंडोक्राइनोलॉजिस्ट, हाँ एंडोक्राइनोलॉजिस्ट है या फिर यस जिसको भी करना है, क्योंकि यू यस इसमें सिनारियो के अंदर उन्होंने आपको टर्शियरी केयर सेंटर में बैठाया हुआ है। यू नॉट सिटिंग इंडिपेंडेंटली प्राइवेटली या कहीं और अपना वहां नहीं बैठ रहे आप बेसिक हेल्थ में। और मैं वो इसलिए यस इंसिस्ट कर रहा हूँ क्योंकि वो आपको उसी दिन उसकी अपॉइंटमेंट हो जाएगी, ताकि वो उसी हिसाब से वो दवाई उसकी स्टार्ट अगर जरूरत है तो कर देगा। तो इसमें इन दिस केस यस इट इज। जो आपने इसमें एम्फेसाइज करना है वो थोड़ा सा जो शादी आप फिर मिस कर गए, कि अब इसके बाद इसका एक रूटीन है विच इज समथिंग लाइक 4 to 6 weeks के बाद, डिपेंडिंग ऑन द सिम्टम्स ऑफ द पेशेंट, आपने उसको कब रिकॉल करना है, बीच में फिजिशियन के पास उसने कब जाना है, और एज अ रूटीन आपने एंटीनेटल के लिए उसको कौन कौन से स्टेप लेके जाना। वो यू काइंड थोड़ा सा बीच यस में सर, हमारा होके होके, और वो अगर सारा कुछ ठीक होता रहता है, बाकी वो डिलीवरी वो सारी बातें ठीक है ड्यूरिंग लेबर में, हम उसकी डिटेल में नहीं जाएंगे क्योंकि, लेकिन इन द एंड डिलीवरी के बाद फिर दोबारा बच्चे के टेस्ट भी होंगे, मदर के टेस्ट भी होंगे, ताकि अकॉर्डिंग टू दैट सिम्टम्स एंड दैट डिजीज ऑफ थायराइड की हमने इसकी दोबारा रीएडजस्ट होगी डोजेज की आफ्टर डिलीवरी। एंड उस टाइम पे फिर देन यू हैव टू डिस्कस ऑल्सो द कॉन्ट्रासेप्शन पार्ट एज वेल, वो आप बीच में जरूर से कह दो कि जी कॉन्ट्रासेप्शन भी हम डिस्कस करें, डिपेंडिंग ऑन की डिलीवरी क्या होती है और कब होता है। अदर दैट आई थिंक बाकी कवर हो गया। ओके हाँ सर, दूसरा, पेल्पिटेशन की उसको क्योंकि ज्यादा सीवियर है, उसके लिए वो आपने इंटरऑल या बीटा ब्लॉकर हम जो है वो हम दे सकते हैं एज पर रिक्वायरमेंट ऑफ द नीड ऑफ द पेशेंट। लेकिन होपफुली ये इसलिए क्योंकि इसको इतना कुछ ये हो रहा था, मैं बीच में आई डोंट नो कि इसमें तो ऐसे नहीं है, लेकिन एज जनरल रूल अगर इसके सिम्टम्स नहीं ठीक होते, अगर इसके सिम्टम्स ठीक नहीं होते, रिकवर नहीं करती बीच में, ये हार्ट के रहते हैं, तो मे बी हर कार्डियोलॉजिस्ट से भी एक ओपिनियन लेने में कोई हर्ज नहीं है, जस्ट टू बी ऑन द सेफ साइड के कई बार कोई अंडरलाइन कार्डिक डिजीज है जो हम उसको मिस ना करें। क्योंकि इसमें यस मैंने सर, कोई और थायराइड के साइन सिम्टम्स नहीं डाले थे सिनारियो में, सिर्फ जी सर, पेल्पिटेशन थी और ही कंट्रोल। उसके साथ अगर अगर सिम्टम्स हम देखे देखेंगे, अगर शी डजेंट गेट इम्प्रूव तो फिर देन वी विल हैव टू हैव एन ओपिनियन फ्रॉम अ कार्डियोलॉजिस्ट कि कोई अंडरलाइन डिजीज हम मिस ना कर रहे। लास्ट वेट, क्योंकि उसमें थोड़ा सा मैंने नॉजिया वॉमिटिंग को ऐड किया था, यू कैन रीअश्योर द पेशेंट कि होपफुली अगर थायराइड फंक्शन होता है तो इट विल गेट बेटर, लेकिन तब तक अगर बेहतर नहीं होती तो हम आपको एंटीबायोटिक्स कौन सी किस तरह दे सकते हैं, थोड़ा सा उस पर डाइट के बारे में उसको एडवाइस कर। और अदर देन दैट आई थिंक यू कवर्ड इट वेल। और मुझे सबसे ज्यादा खुशी इसलिए हुई कि आपने लैंग्वेज का पूछा है एंड यू कैरीड ऑन इन इंग्लिश, एंड आई थिंक कि कई बार कुछ चीजें अंग्रेजी में करना ज्यादा आसान होती रादर देन इन डिस्कसिंग इन उर्दू और व्हाट अदर लैंग्वेज, क्योंकि इसमें बहुत सारी लैंग्वेजेस में आपने बोले लेकिन यू डिड नॉट यूज लॉट ऑफ व्हाट यू कॉल दैट मेडिकल टर्मिनोलॉजी व्हिच इज ओके, एंड बाकी आगे उसे देखते। थोड़ा सा एक इसमें हम और ऐड करें कि जी
आप थोड़ा सा उसको री श्योर और करो कि द बेबी शुड बी ऑल राइट, हम आपको जितना कंफर्टेबल रख सके वी विल डू दैट। बट थोड़े से फ्रीक्वेंट विजिट्स हैं, थोड़े से फ्रीक्वेंट आपके बेबी को वॉन्डर करने के लिए अल्ट्रासाउंड्स होंगे। अदर देन दैट आई थिंक वी आर हियर टू हेल्प यू आउट। और इन द एंड जिस आप वो एक रूटीन सी बन गई है इस इंफॉर्मेशन के बारे में, क्योंकि आप पेशी के सेंटर बैठे हो तो कोई लीक पैड इंफॉर्मेशन या कोई और डिजीज के बारे में देना है तो वो एंड में इसको हैंड ओवर करके आपको जी पढ़ के आ जाए, या नेक्स्ट टाइम मेरे पास नहीं है, नेक्स्ट टाइम आप आओगी तो मैं उसको आपके आपको प्रोवाइड करता हूँ। सही है सर। ठीक, बाकी भी आई थिंक यू गेट दैट। कोई और क्वेश्चन आपका हो सकता है? सर इसमें एक चीज मैंने मिस की, उसका वेट बहुत कम था तो उसको मतलब उसके लिए भी काउंसिल करना है कि आप डाइट अपनी ज्यादा सही। तो जी डाइट देखो इस टाइम तो बेसिकली तो सिम्टम्स को इम्प्रूव कर रहे हैं एज वी गो अलॉन्ग। आप कह दो कि ये आपका बीएमआई बॉर्डर लाइन ही है ना, 17 वी से के जी काम होता है, 18 इज ओके उसमें शुरू हो जाता है। तो यस सर। इसमें सिर्फ आप ये कह सकते हो कि आप विल कीप एन आई ऑन योर वेट एंड एवरीथिंग एंड लेट्स सी। और खाने पीने की एडवाइस के लिए हम अगर जरूरत है, क्योंकि अगेन रिमेंबर दिस के आप ये अगर ट्रेशी के सेंटर में आपको लिखा हुआ है फिर आप कह सकते हैं कि हम आपको न्यूट्रिशंस का गाइड के लिए वो भिजवा सकते हैं। दैट नहीं भी करोगे बहुत ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट करने के लिए आप बहुत ज़्यादा, फिर मेरा नहीं ख्याल कि ये ना टाइम भी थोड़ा है और बहुत ज़्यादा आई डोंट आई एम नॉट मेकिंग श्योर। टाइम की वजह से बहुत चीजें और भी मिस हो गई टाइम की वजह से। जी सर, थैंक पर जितना टाइम था उसमें आपने कवर की था, बाकी उसकी यू जो सर। डिजीज है उसमें आगे उसकी कॉम्प्लिकेशंस और अगर कोई साइंस सिम्टम्स ऐसे बताने की ये सारी चीज़ें होंगी तो फिर आपके फॉरन हॉस्पिटल पहले आ जाना, उस वजह से उसको स्क्रीन कर सारा की जब तक उतरे नहीं हो। चलो थैंक यू सर। चलो एनीथिंग एल्स तो और पूछना चाहता हूँ क्वेश्चन? सर जो ठीक अस्सलाम वालेकुम सर, सॉरी, ये जो कार्डियक सिम्टम होते हैं थायराइड पेशेंट को सर, इनको क्योंकि इज डिपेंडिंग अपॉन द नॉट ओनली लैंग्वेज, वहाँ पर एग्जाम में जैसे उर्दू में बहुत ज्यादा होता है, तो सर उनको कैसे पेशेंट से पूछना चाहिए? द रीजन इज दैट कि हमें शायद वो लैंग्वेज इशू होता है तो वो पूछना ही नहीं आता कि हाउ टू आस्क में रिलेटेड टू थायराइड द कार्डियक प्रॉब्लम्स। बेटा, नंबर वन एक तो अब तो सारे वो बैठे ही सिमुलेटेड कैंडिडेट्स होते हैं या पेशेंट्स होते हैं। जनरली मे बी वी कैन स्टार्ट आउट, जैसे उन्होंने पूछा कि अगर आप इंग्लिश में कंफर्टेबल हो तो यू कैन स्टार्ट इन इंग्लिश, दैट्स नॉट एन इशू, या जो वॉट एवर लैंग्वेज। वरना फिर इसके स्पेसिफिक वर्ड्स मतलब कार्डिक डिजीज में आप क्या पूछना चाहते हो इंग्लिश में बताओ, मैं उसको उर्दू अगर मुझे पता होगा मैं तुझे अपना उसको ट्रांसलेट कर दूँ। सर जैसे कार्डियक चेंजेस आती हैं कि डिड यू हैव गो टू द कार्डियोलॉजिस्ट रिलेटेड टू थायराइड डिजीज, वो जब अगर पेशेंट को कोई क्रॉनिक डिजीज है तो उसके रिलेटेड जो कार्डियक चेंजेस आती हैं, बिकॉज दी इन द लास्ट एग्जाम देर वॉज ऑल्सो अ सिनेरियो, बट द रोल प्लेयर से आई वॉन्ट टू टॉक इन उर्दू इवन दो शी वॉज द स्कूल टीचर, एंड द रोल प्लेयर सेइंग आई वांट टू टॉक विथ यू इन उर्दू, तो वहां पर कुछ चीजें जो है ना सर मुझे थोड़ी मुश्किल हो रही थी, झिझक हो रही थी, लेकिन आई ट्राइड माई बेस्ट के मैं पूछ सकूं कि आप आप कभी सब आप इंग्लिश में मुझे बताओ ना कौन सी चीज पूछने में आपको प्रॉब्लम हो रही थी। विल सर ट्राई ये टू जो कार्डियक रिलेटेड चेंजेस आती हैं थायराइड में के मसलन मरमर या जी सर या कार्डियोलॉजिस्ट से भी आपने रिव्यू किया, क्योंकि उसकी हार्ट बीट बहुत तेज होती थी, क्योंकि ये सारे सर रिलेटेड टू थायराइड चेंजेस हैं, तो मैं उससे बार बार ये पूछने की कोशिश कर रही थी। एक मिनट एक मिनट, पेशेंट हमेशा आपको सिम्टम्स बताएगा। ये जो आप इन्वेस्टिगेशंस का या फाइंडिंग का पूछ रहे हो ये तो आपको एक ये बता सकता है कि जी आप ये पूछ सकते हो उसे उर्दू में कि जी आपने जब अपने दिल के डॉक्टर को दिखाया था तो उन्होंने आपको क्या बताया था कि आपके हार्ट में क्या मसला हुआ। वो देन दे विल कैन अपना हो सकते हैं कि जी वो बता देगी। अच्छा अच्छा ठीक है हाँ सर। देखो ना, तो पेशेंट ने तो ये बताना है ना कि जी मुझे अगर कार्डिक डिजीज है कि जी मुझे सांस चढ़ता है, मैं सीढ़ियाँ नहीं चढ़ सकती, मैं अब लेट सीधा लेटती हूँ तो मुझे मुझे सांस मेरा रुक जाता है।
या जी मुझे सर, दिल की धड़कन बहुत ज्यादा पल्पिटेशन टाइम बहुत हो रही है। फील हो, हाँ जी सर, ये वाला सर सिम्टम। जी हाँ, सर, उसने तो सिम्टम्स बताने हैं आपको, उसने जी आपको ये जी मरमत के बारे में तो नहीं बताया कि हाँ जी मैं गई थी और दिल के डॉक्टर बाबू ने बताया था कि मेरे वाल्व के अंदर कोई मसला है। आप मुझसे ये कह सकते हैं कि आप क्या मुझे, सॉरी सॉरी जी बेटा, क्या आप सर, मुझसे वो रिपोर्ट शेयर कर सकते हो जो उन्होंने बताया था, या आपको कुछ जो उन्होंने बताया मुझे वो बता दीजिए कि आप मेरे ओके वाल्व में सुराख है, मेरी में लीक कर रहा है, यही कह सकते हैं ना आम ओके लैंग्वेज के अंदर। ओके, आई गॉट इट नाउ। यस सर, थैंक यू, आई गॉट इट, आई गॉट इट। एक्चुअली शी वाज सेइंग अगेन एंड अगेन दैट मुझे तो लग रहा है मुझे कोई दिल की बीमारी है। मतलब वो एग्जाम में कंफ्यूज करने का एक सिनेरियो भी देते हैं ना स्टूडेंट को, कि लेट देम टू एक्सप्लोर हाउ शी इज रीचिंग अप टू डायग्नोसिस। तो आई आस्क लाइक, हैव यू वेंट थ्रू दी, मतलब मैंने उनसे कार्डियोलॉजी के रिलेटेड कुछ सवाल भी पूछ लिए। तो आई वॉज बिट कंफ्यूज के वेदर आई वॉज रॉन्ग और राइट, तो दैट्स वाई आई वॉज कन्फर्मिंग। थैंक यू, आई गॉट नहीं, इट आप नाउ। देखो इसमें एक आसान चीज भी है कि जी आपको किसना शक पड़ा कि आपको दिल की प्रॉब्लम, आपने कोई टेस्ट कराया है, आप किसी डॉक्टर के पास गए हैं कि आपको खुद ही लगता है? अच्छा ठीक है, पहले उठते यही सवाल पूछें ताकि हम कंफ्यूजन भी अपनी वो ठीक हो गया सर। वो कहेगी जी मैंने गूगल किया था उसमें ये सिम्टम्स थे कि जी आप थोड़ा चलें तो सांस चढ़ता है, ये होता है तो मुझे ये होता है, तो मुझे लगता है मुझे वो तो ठीक है जी, उसको ओके एवेल्युएट कर। जी सर, वो कहती है कि मैं किसी डॉक्टर के पास जी गई थी तो उसने मुझे चेक किया था, उसने मुझे डायग्नोसिस, आप कह सकते हैं कि उसने आपका डायग्नोज, ये तो डायग्नोसिस तो हर किसी को बता देते हैं ना डॉक्टर, कि उसने क्या डायग्नोज किया, उसने आपका कोई दिल का अल्ट्रासाउंड किया, एको की, क्या किया, आपको किस तरह चेक करके उन्होंने क्या बताया था? आपके ठीक होगा, ठीक, थैंक यू पास कोई सर। मरीज आता है जैसे, वो कहता है कि जी मुझे एंडोमेट्रोसिस है, मतलब मैं तो हमेशा उसे सिंपली, अच्छा आपको कैसे पता चला कि आपको क्योंकि जी मुझे सर, ना, मैं फलां डॉक्टर के पास गई थी उसने मुझे कहा था। अच्छा फिर आप उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछ सकते हो कि जी क्या आपको डिसमेनोरिया है, क्या आपको कोई इनफर्टिलिटी साथ है, इसके साथ जो जो सिम्टम्स आते हैं वो आप यू विल कीप ऑन एडिंग टू दैट एंड देन यू विल मेक योर ओन डायग्नोसिस, जी सर, यू जी विल नॉट मेक सर, डायग्नोसिस अकॉर्डिंग टू पेशेंट। हाँ जी उसको सर, रूल आउट ऑफ रिमूव करते हैं। जी सर, आई गॉट इट, यस सर। हाँ मतलब वो तो जो भी बताएगी तो हमने उसे, क्योंकि मोस्टली पेशेंट हमें डायग्नोसिस बताए, मुझे रसौली हो गई है, तो आई ऑलवेज यूज टू आस्क कि भाई आपको सिम्टम क्या हुआ था, आपको पदवी तो डाय आपको इन्वेस्टिगेशन अल्ट्रासाउंड पे पता चला है ना, पहले आपको सिम्टम क्या हुआ था, क्या मसला हुआ था कि आपको पता या चला। हाँ सिम्टम्स के बाद फिर आपने अल्ट्रासाउंड क्यों करवाया था? हाँ जी, किसने आपको सजेस्ट किया या क्यों हुआ हाँ अल्ट्रासाउंड? जी बिल्कुल, यस आई गॉट इट, फिर देन कि उसके किसने बाद बनाया देन थायराइड से। आगे उसी से फिर देन कंटिन्यू। यस सर, थैंक यू, थैंक यू। चलो बेटा अगर क्वेश्चंस और नहीं है विल से गुड बाय, अगर कुछ क्वेश्चन है देन विल स्टार्ट ऑफ। इमरान अपना डॉक्टर शनास की है क्लास? जी सर, है सर, 10 o'clock स्टार्ट होगी। चलो अभी तो वी हैव 10-15 मिनट्स, लेकिन अगर क्वेश्चंस नहीं है यू पीपल कैन टॉक अमंग योरसेल्फ, मैं जाके फिर कोई और स्टार्ट कर लूँ। चलो ओके, थैंक यू वेरी मच, खुदा सर अस्सलाम हाफिज़। वालेकुम, पीटीयू की डोज सर काइंडली रिपीट कीजिएगा प्लीज। बेटा पीटीयू की डोज तो नहीं, वो तो अकॉर्डिंग टू द पेशेंट, अगर पहले ले रही है तो उसके हिसाब से होती है, या अगर आपने स्टार्ट करनी है आई एम नॉट वेरी श्योर, लेकिन किसी एंडोक्रिनोलॉजिस्ट से पूछ लो, लेकिन दे स्टार्ट विद आई थिंक बीडी और टीडीएस के साथ से, डिपेंडिंग ऑन के उसके टेस्ट की अपना टीएसएच लेवल्स की वैल्यूज क्या है, टीएसएच एंड T4 उसके अकॉर्डिंग ये करते हैं, ये कोई तो फिक्स नहीं है कि आपने इससे ओके क्या, सर, फिर थैंक यू, थैंक यू उसको सर। आगे शो नहीं करना। ओके बेटा। थैंक यू सर।